ये फ़ोन हमने अमेज़ोन पर ऑर्डर किया था। Realme 1 4 GB वाला वेरिएंट है, 64 GB इसमें रोम है। और ये हमने 20 जुलाई को ऑर्डर किया था और ये 3 दिन बाद 23 जुलाई को आ गया है। तो करते हैं इसी फ़ोन की अनबॉक्सिंग। इसको रखते हैं साइड में। ये देखिए बिल, ये बिल है 10,990 रुपये का, मतलब 11,000 रुपये का। ये 4 GB और 64 GB रोम वाला वेरिएंट है। रखते हैं इसको साइड में और देखते हैं बॉक्स में क्या क्या है। कलर इसका ब्लैक कलर है, ये डायमंड ब्लैक कलर, और मेड इन इंडिया है ये। ये Realme लिखा हुआ है, इसका मतलब है कि इसका कैमरे पे फोकस किया गया है, मतलब ये Realme जो आपकी रियल फोटो है उसको दिखाएगा। तो ये रहा हमारा फ़ोन और इसको रखते हैं साइड में। देखते हैं बॉक्स में क्या क्या है। ये USB केबल है, ये माइक्रो USB केबल है, और ये चार्जर दे रखा है। नॉर्मल चार्जर है ये, फास्ट चार्जर नहीं है, ओप्पो लिखा हुआ है। और बॉक्स में और कुछ नहीं है, और इसे रखते साइड में। और इसमें देखते क्या है। इसमें ये केस दे रखा है, इसका बैक कवर, नॉर्मल कवर है ये, फ्लेक्सिबल। इसको रखते साइड में। ये है हमारा फ़ोन। कलर काफ़ी मस्त लग रहा है। पीछे से ये ब्लैक कलर, डायमंड ब्लैक है, ये ग्लास बैक है, ग्लास में बना हुआ है, तो इसके लिए भी गार्ड की ज़रूरत पड़ेगी। डायमंड ब्लैक है ये, इसको हटाते हैं। और Realme, ओप्पो, इस पे गार्ड पहले से ही चढ़ा हुआ है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। ये 13 मेगापिक्सल का कैमरा है, इसके साथ फ्लैश दी हुई है, यहाँ पे सिम ट्रे दी हुई है। और इसमें देखते हैं बाद में कि डेडिकेटेड मेमोरी कार्ड स्लॉट है या नहीं। और ये पावर बटन है। इसको ये फ्रंट कैमरा है 8 मेगापिक्सल का। करते इसे जल्दी से बूट। इंग्लिश, ये फेस एंड पासकोड, इसमें एंटर पासकोड 1 2 3 4 5 6, यूज़ 1 2 3 4 5 6, डन। इसका फेस अनलॉक देख लेते हैं हम। फेस अनलॉक ऐड हो गया है। इसका फेस अनलॉक चेक कर लेते हैं हम। ये बंद किया हमने और इसे ऑन करते हैं और ये खुल गया। मैं ये अब इसकी तरफ नहीं देख रहा, और ये काफ़ी फास्ट है, देखिए एक बार देखते ही खुल जाता है। तो फेस अनलॉक काफ़ी फास्ट है। और इसमें फिंगरप्रिंट नहीं है, तो इसलिए फेस अनलॉक पे ज़्यादा जोर दिया गया है, जिसके लिए अच्छा बनाया गया है ये फ़ोन। और इसमें सेटिंग में देखते हैं हम। सेटिंग में अबाउट फ़ोन, तो ये एंड्रॉयड वर्जन 8.1 पे काम कर रहा है। रैम 4 GB है और डिवाइस की स्टोरेज 64 GB है, जिसमें से 49 GB अवेलेबल है। और इसका कैमरा चेक कर लेते हैं एक बार हम। कैमरा वुड लाइक टू, ओके। तो कैमरा भी काफ़ी अच्छा है। कैमरा काफ़ी क्लियर है, देख सकते हैं आप।
और इसका फ्रंट कैमरा चेक कर लेते हैं। और ये फ्रंट कैमरा चेक कर, फ्रंट कैमरा में ये ब्यूटी मोड से है, तो इसने जैसा ओप्पो में होता है ब्यूटी मोड से दिखा दिया ये, लेकिन फिर भी काफ़ी क्लियर है। एक फ़ोटो हम बिना ब्यूटी मोड के खींच के देखते हैं। ये बिना ब्यूटी मोड के है और ये देखिए फ़ोटो काफ़ी अच्छी है प्राइस के हिसाब से, कैमरा काफ़ी अच्छा है। और कैमरा में टाइम लैप्स की वीडियो दे रखी है, स्टिकर्स भी हैं इसमें कैमरा में जो कि हम यूज कर सकते हैं, जैसे कि ये है। और पैनोरमा भी बना सकते हैं हम। और इसका एक बार हम स्लॉट चेक कर लेते हैं। स्लॉट देखिए, इसमें 2 नैनो सिम और एक माइक्रो SD कार्ड अलग से लग सकता है। और इसमें ऐप है, ये ओप्पो ने खुद के ऐप दे रखे हैं, बिल्कुल स्टॉक एंड्रॉयड नहीं है ये। और इस फ़ोन में बैटरी है 3410 mAh जो काफ़ी ठीक है। और माइक्रो USB है। और इसमें ये प्राइमरी माइक्रोफोन है, ये स्पीकर है, ये हेडफोन जैक है। और इसमें सेकेंडरी माइक्रोफोन मुझे दिखाई नहीं दे रहा। और बाकी लुक में काफ़ी अच्छा फ़ोन है। और इस पे गार्ड पहले से ही चढ़ा आ रहा है। और इसके साथ बैक कवर भी दिया हुआ है, तो हम एक बार बैक कवर भी लगा के देख लेते हैं। और ये देखिए फ़ोन काफ़ी स्मूथ है और इसका फेस अनलॉक भी काफ़ी फास्ट है। तो ये है रियलमी फ़ोन। तो इसका प्राइस है 11,000 रुपये, 464 वेरिएंट वाला। तो बताइए आपको कैसा लगा। और इसका हम गिव अवे भी कर रहे हैं, तो उसके लिए आपको लाइक करना होगा, शेयर करना होगा और कमेंट करना होगा। और जो रैंडमली सिलेक्ट होगा उसको ये मिल जाएगा फ़ोन। तो और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।